फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। आज का जो हमारा व्लॉग है वो है तिरुपति स्पेशल। तो हमने फ्रेंड्स इस बार जो तिरुपति बालाजी के दर्शन किए हैं वो किए हैं बाय वॉक। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग जा रहे हैं अलीपिरी मत्तू रूट से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेनली दो रास्ते हैं बाय वॉक जाने के लिए। एक अलीपिरी मत्तू है, एक श्रीवेरी मत्तू है। लेकिन फ़िलहाल श्रीवेरी मत्तू अभी क्लोज्ड है जब से वहाँ पे फ्लड आया है लास्ट ईयर। अभी सिर्फ अलीपिरी मत्तू ही चालू है। तो हमने वहाँ से अपना जर्नी स्टार्ट किया है। तो फ्रेंड्स हम लोग पहले दिन नाइट में यहाँ पे पहुँच गए थे बाय ट्रेन और हमने नाइट स्टे होटल में किया था। और मॉर्निंग में ये हमने 7:30 को अपना वॉक शुरू किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारी चढ़ाई है और बहुत सारा जो रास्ता है ये आप जो अभी फ़िलहाल देख रहे हैं ये सारा नया बना हुआ है। ये रास्ते में डियर वगैरह भी दिख जाते हैं आपको, क्योंकि पूरा जंगल के थ्रू ये रूट जाता है। और फ्रेंड्स इसमें बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं। 3000 स्टेप्स हमने गिने थे। 3000 स्टेयर्स थी और उसके अलावा इस टाइप के भी स्टेयर्स आते हैं। और एक जगह पर जो रास्ता है वो रोड से भी मिल जाता है जहाँ पे व्हीकल्स वगैरह चलते हैं। उस पर आपको ऑलमोस्ट 1 किलोमीटर चलना होता है। देखिए, और दोनों साइड फ्रेंड्स काफ़ी जगह है जहाँ पे आप प्रॉपर रेस्ट कर सकते हैं, थक जाते हैं स्टेयर्स चढ़ने के बाद। तो हम लोगों ने एक बार में 90-100 ऐसे स्टेयर्स चढ़ते थे। उसके बाद यहाँ पे साइड में रेस्ट करते थे। और दोनों साइड में काफ़ी शॉप्स हैं। ये पूरा न्यूली कंस्ट्रक्टेड रास्ता है। यहाँ पे काफ़ी शॉप्स हैं जहाँ पे हम पानी, कोल्ड ड्रिंक, ठंडा कुछ भी परचेस कर सकते हैं। तो उसकी कोई भी टेंशन नहीं है। ये देखिए, तो यहाँ से जो है रास्ता वो मेन रोड से मिल जाता है। उसके बाद फिर से स्टेयर्स आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप बाय वॉक दर्शन करने जा रहे हैं तो वैसे तो अगर आप चाहें तो सर्व दर्शन के टोकन वहाँ पे जहाँ से स्टार्ट होता है वहाँ पे मिलता है। अगर आप चाहें तो शीघ्र दर्शन या कोई भी दर्शन के टिकट आपके पास होना कंपलसरी है। उसके बाद ही आपको अलाउ करेंगे, क्योंकि आप जैसे ही तिरुमाला में पहुंचेंगे आपको पहुंचने के बाद फिर हमारे पास वो शीघ्र दर्शन की टिकट थी तो हम उसकी क्यू में हम जाके लग गए थे। उसके बाद हमें उसमें 1.5 आवर के करीब लगा था दर्शन मिलने में। तो एक घाट रोड है बाय वॉक मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड किया है। तो फ्रेंड्स आप में से कोई अगर बाय वॉक बालाजी के दर्शन करने गए हैं तो हमें कमेंट करके बताइएगा आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और आपको टोटल कितना टाइम लगा। हम लोगों को तो 7 से 8 घंटे फ्रेंड्स लग गए थे, क्योंकि हमारे साथ एक छोटा बच्चा भी है। और ऊपर जाने के बाद हमें 1.5 आवर फिर क्यू में लगा था। ये हम तिरुमाला में पहुंच गए हैं। तो फ्रेंड्स अगर ये व्लॉग पसंद आता है तो लाइक करिएगा और ऐसी ही मज़ेदार वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा विद बेल आइकन, जिससे कि आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, सी यू सून।